दोस्तों कैसे हैं आप लोग। आज हमारे पास है QHMPL की जॉयस्टिक। यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे पीछे लिखे हुए कुछ गेम्स की ड्राइंग्स बनी हुई है। दोस्तों वैसे तो मैं ये बॉक्स खुला हुआ है, आपको पता चल जाएगा कि इसने ओपन की हुई है और मैं इससे दोस्तों खेला भी हुआ हूँ। एक वीक मैंने इसको टेस्ट भी किया है। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले इसको बाहर निकाल दे। तो दोस्तों ये हमारी है जॉयस्टिक। इसको रखते साइड में। दोस्तों और चीज़ जो हमें मिल जाती है वो है एक बेसिक सी CD। इसके यूज़ में आपको थोड़ी देर बाद बताऊंगा। यहाँ पे इसको रखते हैं साइड में। तो दोस्तों यहाँ पे आ जाता है हमारा मेन कंटेंट जो है हमारा गेम पैड QHMPL का। दोस्तों ये तो बेसिक सा सस्ता सा गेम पैड है जो आपको मिल जाएगा 500 रुपये में। तो पर दोस्तों इससे खेलने में बहुत ही मज़ा आती है। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको इसके बटन्स दिखा देता हूँ। तो ये दोस्तों ये है टॉगल बटन। यहाँ पे दोस्तों ये 1 2 3 4 स्विचेस दिए हुए हैं। ये एरोज है अप डाउन राइट लेफ्ट। यहाँ पे दोस्तों दिखते हैं हमें ये 4 बटन। ये किस काम के हैं मुझे अभी तक पता नहीं है। और यहाँ पे पीछे कुछ भी नहीं है दोस्तों। यहाँ पे प्लेन है। यहाँ पे दोस्तों कलर वेरिएंट तो आपको मिल जाएंगे, 2 है शायद से, 2 है, ब्लू और रेड है। तो दोस्तों यहाँ पे ये थोड़े और बटन दिए हुए हैं। वो गेम के साथ आपको कनेक्ट करना हो तो ये काम आता है। ये मोड बटन, सिलेक्ट, क्लियर, स्टार्ट और ये दोनों ऑटो और टर्बो बटन है। तो दोस्तों ये बेसिक सा यहाँ पे गेम पैड है। दोस्तों ये सस्ता है और टिकाऊ भी है। तो इसको रखते साइड में। दोस्तों हम चलते हैं हमारे कंप्यूटर की ओर और टेस्ट करके देखते हैं ये है कैसा गेम। और मैं आपको बताऊंगा कि ये गेम पैड कैसे चलता है। मैंने ऑन कर दिया मैं FIFA 18 और दोस्तों यहाँ पे ये हमारी गेम पैड। तो दोस्तों यहाँ पे इस गेम पैड को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यहाँ पे ये भी बहुत अच्छे से चल रहा है। और दोस्तों इन सारे बटन्स का यूज़ करके ये हम आज FIFA 18 खेलने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे करते हैं स्टार्ट इस गेम को। ये गेम हो गई स्टार्ट हमारी। यहाँ पे दोस्तों ये रहा हमारे गेम पे। दोस्तों ये है हमारी गेम पैड। तो दोस्तों चलिए एक बार खेल के देखते हैं। यहाँ पे ऑफ कर देते हैं। दोस्तों ये चलता बहुत अच्छे से रही है। देखिए दोस्तों इससे ऑन करते हैं। चलिए शुरू करते हैं इससे हम। तो यहाँ पे हम आ गए हैं। तो दोस्तों चलिए प्ले मैच करते हैं। तो दोस्तों वैसे तो ये बहुत अच्छे से चल रही है। ऊपर हम देख लेते हैं एक बार। तो दोस्तों यहाँ पे ये आ गई। ट्रेनिंग हम स्किप कर देते हैं। तो ये दोस्तों ये गेम है हो रही है। दोस्तों इस बटन दबाने से ये स्टार्ट हो जाती है। तो चलिए गेम खेलते हैं थोड़ी। Hi there, I'm Martin Tyler. With me today, as always, Alan Smith. Thank you, Martin. Looking forward to this one. Should be a good game. It is a brilliant, brilliant fixture. It's always been that way. Other factors as well as football involved in the rivalry here, Barcelona and Real Madrid. Well, what an atmosphere inside the stadium. What a match दोस्तों we यहाँ should पे have. आप देख ही सकते हैं बहुत अच्छे से वर्क कर रही है। बहुत मज़ा आ रहा है दोस्तों। और दोस्तों अगर आप एक हैवी गेमर है और दोस्तों पूरे गेम ही खेलते हैं तो दोस्तों एक बात मैं कहना चाहूँगा कि आप ये गेम पैड बिल्कुल भी ना खरीदें, क्योंकि ये है एक सस्ता सा 500 रुपये का गेम पैड। अगर आप ज़्यादा गेम्स खेलते हैं तो दोस्तों ये आपके कुछ भी काम नहीं आने वाला। और अगर आप हैवी गेम्स खेलते हैं तो दोस्तों मैं रिकमेंड करूँगा कि आप 1000-2000 वाला गेम पैड ही खरीदें, इसे सस्ता सा ना खरीदे। पर ये दोस्तों सस्ता है पर बहुत मज़ा आती है इसमें गेम खेलने की। तो दोस्तों मैं आपको बात कर रहा था जो है यहाँ पे एक ड्राइवर CD की। दोस्तों ये CD बेसिकली वाइब्रेशन फील करने के लिए है कि यहाँ पे दोस्तों अगर आप खेलते हैं जैसे फार क्राई 4 या फिर खेलते हैं बैटलफील्ड। दोस्तों अगर आप गन शूटिंग करते हैं तो आपको वाइब्रेशन महसूस होगी। आप जैसे ही गेम पैड हाथ में पकड़ेंगे जब वाइब्रेशन आपको महसूस होगी कि आप गन्स फायर कर रहे हैं।
तो दोस्तों आपको गन फायरिंग की फीलिंग भी आएगी। तो दोस्तों ये बेसिक्स थी, ये सीडी बहुत काम की है और ये दोस्तों बहुत से कंप्यूटर में सपोर्ट करती है और बहुत में नहीं करती है। दोस्तों वो आप बॉक्स कंटेंट पर देख सकते हैं कि कौन से में सपोर्ट करेगी या कौन से में नहीं करेगी। तो दोस्तों यहाँ पे ये बहुत ही अच्छे से वर्क कर रहे हैं ये दोनों। अगर मैंने दोस्तों इसको ज़्यादा टाइम तक यूज़ नहीं किया है तो कैसा चलता है ये पूरा मुझे पता नहीं है कि कैसे चलेगा, पर अगर आप खरीदें तो यहाँ पे नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी कि कहाँ से आप इसे खरीद सकते हैं। तो दोस्तों 2 वेरिएंट में अवेलेबल है, ब्लू और रेड, और शायद कोई दूसरा कलर हो तो भी आप देख सकते हैं। तो दोस्तों आज का ये वीडियो इतना ही था, और अगर आपको दोस्तों पसंद आया तो एक लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और दोस्तों कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।